तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे टेंडो केयर टैबलेट के बारे में। अब बात करेंगे भाई इसके फ़ायदे के बारे में, नुकसान के बारे में, कैसे लेना है, क्या प्राइस है, तो सारी जानकारी दूंगा। तो वीडियो में जो शुरू से लेकर आखिरी तक बने रहिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो थोड़ा सा प्राइस से शुरुआत कर देता हूँ। तो 460 रुपये में ये 15 टैबलेट मिलती हैं। तो प्राइस समय के अनुसार बढ़ती रहती है। तो जो आज की प्राइस है उधर मैंने आपको बताई है। और ये जो है फार्मेट कंपनी की है, जो कि बहुत ही अच्छी कंपनी, बहुत ही अच्छा ब्रांड है। अब देखिए इधर इसको कहाँ से खरीद सकते हो, तो कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हो, या फिर आप इसको अच्छे खासे डिस्काउंट के साथ ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो ऑनलाइन खरीदना है तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे मंगा सकते हो। अब देखिए इधर जो है थोड़ा सा इंग्रेडिएंट के बारे में जान लें, तो आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। कोलेजन पेप्टाइड टाइप 1 है इसमें, जो कि 40 mg में रहेगा। इसके अलावा सोडियम जो है हाइलोरेनेट है, जो कि 30 mg में रहेगा। इसके अलावा कॉन्ड्रोटिन सल्फेट है सोडियम, जो कि रहेगा 200 mg में। इसके अलावा विटामिन सी है, जो कि 35 mg में रहेगा। तो इस प्रकार से इसमें इंग्रेडिएंट होते हैं। तो चलिए हम इसके फ़ायदे के बारे में अब डायरेक्ट भाई क्या करते हैं, बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो बनाई गई है आपकी हड्डियों के लिए और जोड़ों के लिए, आपकी हड्डियों को जो है मजबूत करने के लिए और जोड़ों के लिए स्पेशली। अगर आपके जोड़ों में दर्द है आपको, या फिर अर्थराइटिस है, रिमोटाइड अर्थराइटिस है, तो उसमें आप इसको ले सकते हो। जोड़ों में दर्द होता है, जोड़ों में सोइलिंग है, इन्फ्लामेशन है, सूजन आ जाती है, जोड़ों से कट कट की आवाज़ आती है, जोड़ों की फ्लेक्सिबिलिटी चली गई है, आपके जो जॉइंट्स होते हैं ना वो मूव नहीं करते हैं, अगर मूव करते हैं तो काफ़ी दर्द होता है। जैसे कि आप अपना हाथ देखिए, आपका हाथ अगर ऊपर तक जा रहा है तो ठीक है, कई लोगों का हाथ ऊपर तक नहीं जाता है, पूरा घूमता भी नहीं है। तो क्या हो गया भाई, आपके जॉइंट जो स्टिफ हो रहे हैं, जॉइंट्स में क्या है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। तो ऐसी कुछ भी कंडीशन है तो आप इसको ले सकते हो। अब ये क्या करती है कि जो लिगामेंट है, जो कार्टिलेज है, जो कार्टिलेज वगैरह होती है, उनको रिपेयर भी करती है। अब इसके अलावा देखिए ये क्या करती है कि आपके जो जॉइंट्स हैं उनको मजबूती देती है। और जो ग्रीस होता है ना, जो जोड़ों में ग्रीस होता है, जो फ्लूइड होता है, जैसे कि हम बोल सकते हैं साइनोवियल फ्लूइड, जिसको आप ग्रीस बोलते हो, उसको ये मेंटेन करती है। क्योंकि वो अगर फ्लूइड कम हो जाएगा ना तो जॉइंट से कट कट की आवाज़ आएगी। तो इस टाइप से होता है। तो देखिए भाई, ल्यूब्रिकेशन जरूरी होता है जोड़ों को। तो ल्यूब्रिकेशन मिलता है साइनोवियल फ्लूइड, एक फ्लूइड होता है जोड़ों में हमारे, उससे क्या होता है कि ल्यूब्रिकेशन बना रहता है, जिससे कि आपके जॉइंट्स बहुत अच्छी तरीके से काम करें, उनसे कट कट की आवाज़ ना आए, उनकी फ्लेक्सिबिलिटी वगैरह बने रहें। तो इस टाइप से भाई आप इसको ज़रूर ले सकते हैं अगर जोड़ों की कोई भी समस्या है। ख़ास तौर से मैंने देखा है घुटनों में काफ़ी दिक्कत होती है लोगों को, और उंगलियों में दिक्कत होने लगती है। तो इस प्रकार से ले सकते हैं, क्योंकि मैंने बताया कि अर्थराइटिस है, रिमोटाइड अर्थराइटिस है, उसमें फ़ायदा करती है। तो हड्डियों से जुड़ी कोई भी समस्या है तो भाई एक बार ज़रूर इसको टेंडो केयर को ले सकते हैं। जो भी आपके जॉइंट्स में कार्टिलेज, टेंडन, लिगामेंट जो हैं, उन सबको ये रिपेयर करती है, हेल्दी रखती है। तो इधर देखिए एक एज के बाद इस टाइप से प्रॉब्लम ज़रूर होती है। मैंने देखा है कि एज हो जाती है, ख़ास तौर से आज की डेट में बोलें तो 60 साल या 50 साल के बाद भी इस टाइप से भाई प्रॉब्लम होने लगी है। तो एक एज के बाद तो इस टाइप से होता ही है। और अगर आपके जोड़ों में कोई प्रॉब्लम है तो फिर तो लेना ही पड़ेगी टैबलेट। अब भाई बात कर लेते हैं डोज के बारे में, कैसे लेना है। तो देखिए दोस्तों, एक दिन में आपको इसको एक ही बार लेना है। एक दिन में एक ही बार ले सकते हैं आप इसको, और कभी भी ले सकते हो, खाना खाने के पहले, बाद में भी, लेकिन खाना खाने के बाद लेंगे तो बेहतर रहेगा। और सिंपल पानी के साथ लेना होता है। आप कब तक लेना है तो देखिए डिपेंड करेगा आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। तो इधर मैं बोलना चाहूँगा भाई 1 से 3 महीने तक तो लेकर देख सकते हैं। आप 3 महीने तक ले सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए। अगर 3 महीने तक लेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। बाकी रिजल्ट देखिए 1 महीने में ही आपको मिलने लगेगा। अगर आप 1 महीने लगातार भी ले लेते हो तो आपको कुछ ना कुछ अपनी बॉडी में जो है फ़र्क जो है ज़रूर नज़र आने लगेगा। अब साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं। तो देखिए साइड इफ़ेक्ट वैसे तो ऐसा कुछ खास नहीं है, लेकिन सूट नहीं करेगी तो वही प्रॉब्लम होगी जैसे कि पेट में, जो कि आम मेडिसिनों का होता है। पेट खराब हो सकता है, शरीर में ईचिंग, रैशेस, नोजिया टाइप लग सकता है। अगर ये सूट नहीं करेगी तब की बात है। आप कोई दूसरी मेडिसिन चल रही है तो वो ले सकते हैं कि नहीं, तो देखिए बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन इस टाइप से मेडिसिन नहीं होना चाहिए। बाकी देखिए अगर कोई भी आपकी कैल्शियम की या विटामिन डी ये सब चल रही है तो वो सभी साथ में ले सकते हैं, और उनका जो है उनके साथ ही लेंगे तो और अच्छा फ़ायदा मिलेगा। तो इधर कोई भी मेडिसिन बंद करने की ज़रूरत नहीं है, बस इस टाइप से मेडिसिन भाई नहीं होना चाहिए। अब देखिए इधर जो है बात करते हैं कुछ एडवाइस के बारे में। कुछ मैं एडवाइस देना चाहूँगा अगर आप भी टेंडो का टैबलेट लेते हैं तो। जैसे कि भाई आपको अपनी लाइफस्टाइल भी ठीक करनी है। अल्कोहल, स्मोकिंग, जंक फूड, फास्ट फूड, मीठा, बहुत ज़्यादा ऑयल, ये सब बंद करना है। इससे क्या होता है कि बीमारियाँ होती हैं, डायबिटीज़, बीपी, ये सब होता है, कोलेस्ट्रॉल वगैरह बढ़ता है। तो इससे भाई
आपकी बॉडी पे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। इसके अलावा वज़न बहुत बड़ी चीज़ है। वज़न अगर आपका बढ़ेगा तो आपके जॉइंट्स कमज़ोर होंगे। ये बात आप याद रख लेना। वज़न को मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है। जो भी आपकी एज, हाइट है ना, उसके अकॉर्डिंग वेट होना चाहिए, नहीं तो आपके जोड़ कमज़ोर होना ही होना एक दिन। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और ख़ास तौर से विटामिन डी, कैल्शियम की कमी तो नहीं है, इस चीज़ का भी आपको ख्याल रखना है। अब इसके अलावा भाई एक्सरसाइज़ वगैरह करना, एक्सरसाइज़ काफ़ी अच्छी होती है हेल्थ के लिए। एक्सरसाइज़ वगैरह करते रहिए, इससे काफ़ी फ़ायदा मिलता है। साइकिलिंग वगैरह भी कर सकते हैं आप। तो दोस्तों इधर ये एडवाइस फॉलो करिए, साथ में स्टैंडो केयर को लीजिए, तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो इधर वीडियो खत्म होता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, और इस तरह की वीडियो बनाते रहता हूँ हेल्थ और मेडिसिन से संबंधित। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।